गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, माई सेल्फ पटेल दीक्षिता एंड टुडे वी आर डिस्कस अबाउट स्टैंडर्ड 5 सब्जेक्ट एनवायरमेंट स्टडीज चैप्टर नंबर 18 नो प्लेस फॉर अस। फ्रेंड्स, इन दिस यूनिट वी आर डिस्कस अबाउट जैत्राभाई केम टू मुंबई फ्रॉम सिंदूरी विलेज एंड दे have no money to pay medicine, food, school fees and rent for the house. Jitrabhai have two child and the boy, his name is Sidya and he worked hard. He would help some mems up to carry her bags. Then go to the railway station to pick up empty bottles and newspaper to sell to the kabadiwala. And we also discuss about Jitrabhai's old age. Jitrabhai was born in Khedi village and this village is very peaceful. And some sound like shooting sound, the jangle of flower flowing river, then the murmur of trees and the chirping of birds. Okay, these sound is chirping around over village, and some people did farming and go to the near forest chatting and singing together. Then what happened? Then one day the people of Khedi heard a big dam was to be built on the river, and one officer came to the village and say to the people of village that the villages on the bank of the river would have to be removed. People having land at Khedi will be given land far away on the other side of the river. So Khedi village ke jo people the unko wahan se move karke unko dusri jagah pe land di jayegi. Wahan pe bahut sari facilities hogi, like school, electricity, hospitals, buses, train, etc. Okay, then after few days all people are moved to the other village. And what about new palace? This place is Sindhuri village, and they had to pay money for everything like medicines, foods, vegetables, firewood and fodder for the animal. So today we are discuss about the next topic. Some years later, Chitra stayed for a few years in Sindhuri. The children were also getting older, but Jitra's heart was not here in Sindhuri. He still missed his old Khedi. So friends, we all know that Jitra's dream village are very different. Jitra's dream village and Sindhuri. Sindhuri village is not Jitra's dream village. And Jitra Sindhuri village में तो था, बहुत सारे साल उसने Sindhuri village में पास किए, but जेत्रा का जो हाथ था वो सिंदूरी में नहीं था, वो कहाँ था? खेड़ी में. वो बहुत ही मिस कर रहा था उसके खेड़ी विलेज को. बट देर वॉज नो खेड़ी नाउ. देर वॉज अ बिग डैम एंड अ बिग लेक ऑफ कलेक्टेड वाटर इन एंड अराउंड खेड़ी. जेत्रा थॉट, इफ वी आर टू बी कॉल्ड अनवांटेड गेस्ट then at least let us go to some place where our dreams can come true.
Jaitra sold his land and his animals and came to Mumbai. Here he started a new life with his family. His only dream was to send his children to school to give them a better future, a better life. So, Jaitra ने क्या सोचा कि अभी वहाँ पे खेड़ी नहीं रहा, वहाँ पे क्या बन गया है, एक बड़ा सा डैम बन गया, बिग डैम बन गया है, जो कि खेड़ी के आसपास सारा वाटर कलेक्ट हो गया है, वहाँ पे एक लेक बन गया है। तो जेत्रा ने सोचा कि अगर यहाँ पे हम अनवांटेड गेस्ट है तो हमें क्या करना चाहिए, यहाँ से दूसरी जगह चले जाना चाहिए एंड हमारे जो ड्रीम है वो ट्रू हो जाए, मीन्स उसके ड्रीम्स जो उसने देखे थे उसे रियलिटी में बदलने के लिए वो कहाँ चला जाता है, मुंबई। वो अपनी लैंड एंड एनिमल को बेच देता है, कहाँ चला जाता है, मुंबई। हियर ही स्टार्ट अ न्यू लाइफ विथ हिज फैमिली। सो मुंबई में वो उसके फैमिली के साथ न्यू लाइफ स्पेंड करता है, न्यू लाइफ स्टार्ट करता है। एंड उसका अब एक ही ड्रीम था कि उनके जो चिल्ड्रन है वो स्कूल जाए एंड उसको उनको बेटर फ्यूचर मीन्स बेटर लाइफ मिल सके। नाउ वी मूव टू द नेक्स्ट पेज। हियर टू थिंग्स वेर नॉट इजी बट ही होप दैट थिंग वुड गेट बेटर। सो मुंबई में भी क्या है, ये सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं है बट जो वो सोचते हैं उनको वो बेटर बना सकते हैं। जेत्रा स्टार्ट सेविंग मनी टू रिपेयर हिज वन रूम शेक। हिज रिलेटिव्स वुड टेल हिम डोंट वेस्ट मनी ऑन दिस, हु नोज वी मे हैव टू मूव फ्रॉम हियर टू इन मुंबई, देयर इज नो प्लेस टू स्टे फॉर आउटसाइडर लाइक अस। सो जेत्रा ने क्या किया, मनी सेव करना स्टार्ट कर दिया उसके एक रूम को रिपेयर करने के लिए, बट उसके रिलेटिव ने क्या कहा कि ये रूम रिपेयर करने के लिए तुम मनी वेस्ट मत करो। मुंबई ये एक ऐसा प्लेस है जो हमारे जैसे लोगों के लिए, मीन्स बाहर से जो लोग आए हैं, आउटसाइडर्स हैं, उनके लिए नहीं है। जेत्रा वॉज स्कैर्ड एंड वरीड, ही थॉट वी लेफ्ट खेड़ी फॉर सिंदूरी, वी देन लेफ्ट सिंदूरी फॉर मुंबई, इफ वी हैव टू मूव फ्रॉम हियर टू देन वेयर कैन वी गो। सो जेत्रा ने सोचा कि हमने सिंदूरी जाने के लिए खेड़ी को छोड़ा, मुंबई जाने के लिए सिंदूरी को छोड़ा, अगर हमारे यहाँ लिए यहाँ पे भी जगह नहीं है तो हम कहाँ जाएंगे। इन दिस बिग सिटी इज देयर नॉट इवन अ स्मॉल प्लेस फॉर माई फैमिली टू स्टे। सो इतनी बड़ी सिटी में क्या थोड़ी सी भी जगह नहीं है जहाँ पे हमारी फैमिली रह सके। सो फ्रेंड्स थिंक वॉट हैड जेत्राबाई थॉट वाइल मूविंग टू मुंबई। सो जेत्राबाई जब मुंबई मूव कर रहे थे तो उन्होंने क्या सोचा था कि उनके चाइल्ड को, उनके चिल्ड्रंस को बेटर लाइफ बेटर फ्यूचर मिल सके, वो स्कूल जा सके। एंड वॉट काइंड ऑफ स्कूल डू यू थिंक जेत्रास चिल्ड्रन विल बी गोइंग टू इन मुंबई। सो किस टाइप की स्कूल में जेत्रा के चिल्ड्रंस को जाना चाहिए। सो फ्रेंड्स वी ऑल नो दैट डेवलपमेंट, ओके, बड़ी बड़ी सिटीज, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज की डेवलपमेंट हो रही है, ओके। डिफॉरेस्टेशन मीन्स फॉरेस्ट को, जंगलों को काट के वहाँ पे सिटी या फिर इंडस्ट्रीज बनाई जा रही है। तो फ्रेंड्स क्या ये इंडस्ट्रीज या ये जो फैक्ट्रीज, ब्रिजेस, हाईवे, डैम ये सब बन रहा है तो फॉरेस्ट को कट करके वहाँ पे जो ये
डेवलपमेंट हो रहा है तो क्या ये सभी के लिए बेनिफिट करता है? नो, बिकॉज जो फॉरेस्ट में एनिमल्स है, प्लांट्स है एंड जो ह्यूमन है जो कि फुल्ली फॉरेस्ट पे डिपेंडेड है, तो उनको बहुत ही लॉस होता है अगर वो वहाँ से दूसरी जगह पे मूव कर दिए जाते हैं। तो जैसे चित्राबाई को प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई, उससे भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स उस पीपल को क्रिएट हो सकती है, बिकॉज उनको रहने के लिए घर नहीं मिल रहा, देन उनके चाइल्ड को प्रॉपर फूड नहीं मिलता, प्रॉपर एजुकेशन नहीं मिलता, स्कूल में जाने का मौका नहीं मिलता एंड बहुत सारे प्रॉब्लम्स उनको क्रिएट कर उनके लिए क्रिएटेड होती है एंड बहुत सारी प्रॉब्लम्स उनको होती है। लाइक वो फॉरेस्ट से फ्री में मेडिसिन लेते थे, यहाँ पे उनको मेडिसिन के लिए पे करना पड़ता है, इवन वाटर के लिए भी पे करना पड़ता है। नाउ वी मूव टू द नेक्स्ट पेज, फाइंड आउट एंड राइट। Do you know of any family that has come to your town after having moved out of their place? Talk to them and find out. So, आपको क्या करना है? एक ऐसी family जो आपके town में move करके आई हो, means अलग जगह से वो यहाँ पे आ गई हो, तो उनसे आपको discuss करना है and find out करके लिखना है. From where have they came? वो कहाँ से आए हैं? Why did they have to come here? वो यहाँ पे क्यों आए हैं? Like town में facilities अच्छी मिलती है इसलिए वो आए हैं, या town में अलग अलग different different type के kind के उनको काम मिल सके, work मिल सके इसके लिए आए हैं, अलग अलग फैसिलिटीज़ के लिए आए हैं या फिर एजुकेशन के लिए आए हैं, वो आपको लिखना है। व्हाट काइंड ऑफ प्लेस डिड दे लिव इन देयर? हाउ डू दे फाइंड दिस न्यू प्लेस कंपेयर टू द ओल्ड वन? सो वो जहाँ पे रहते थे वो किस टाइप का प्लेस था एंड हाउ डू दे फाइंड दिस न्यू प्लेस कंपेयर टू द ओल्ड वन? मीन्स वो जो पहले रहते थे उस प्लेस के कंपैरिजन में ये न्यू प्लेस कैसा है? इज देयर लैंग्वेज एंड वे ऑफ लिविंग एनी डिफरेंट फ्रॉम दैट ऑफ द पीपल हियर? इन व्हाट वेज? सो जहाँ पे वो लोग रहते थे वहाँ की एंड जहाँ पे वो लोग मूव हुए हैं, मीन्स हमारे यहाँ वो मूव होके आए हैं, तो यहाँ की लैंग्वेज डिफरेंट है। लाइक आपने देखा होगा कि हमारी सिटी में, हमारे टाउन में बहुत सारे लोग जो कि फॉरेस्ट एरिया से मूव होके वर्क, डिफरेंट टाइप के वर्क के लिए यहाँ पे आते हैं, ओके, जिससे उनको मनी मिल सके। तो वो लोग की लैंग्वेज क्या हमारी लैंग्वेज से सेम होती है? नो, इट्स वेरी डिफरेंट, ओके, अलग अलग लैंग्वेज में वो बात करते हैं। देन लर्न सम वर्ड्स फ्रॉम द लैंग्वेज एंड राइट देम इन योर नोटबुक। तो आपको क्या करना है, उनकी लैंग्वेज में जो थोड़े बहुत वर्ड्स है वो आपको लर्न करना है एंड आपकी नोटबुक में लिखना है। डू दे नो हाउ टू मेक सम थिंग्स दैट यू कैन नॉट मेक? वॉट, क्या वो अलग अलग कुछ भी थिंग्स बना सकते हैं जो कि आप नहीं बना सकते? लाइक वो लोग क्या ऐसा बना सकते हैं जो कि आप नहीं बना सकते? ओके, लाइक सम प्रोडक्ट ऑफ वुड, ओके, वुड की जो प्रोडक्ट है लाइक बास्केट, बाम्बू से जो मटेरियल से, बाम्बू के मटेरियल से जो भी ऑब्जेक्ट्स बनते हैं, जो भी चीज़ बनती है वो बना सकते हैं, हम नहीं बना सकते हैं। देन वुड मटेरियल्स से जो फर्नीचर बनता है वो भी उनकी क्रिएटिविटी है जो कि हम नहीं बना सकते। सो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि उनको आती है बट हमें नहीं आती, तो वो क्या है
वो आपको लिखना है. हैव यू एवर रीड और हियर्ड ऑफ अ सिटी स्लम बीइंग रिमूव्ड. सो क्या आपने ऐसा सिटी या फिर सिटी स्लम बीइंग रिमूव्ड ऐसी सिटी के बारे में सुना है या रीड किया है? हाउ डू यू फील अबाउट दिस? आप कैसा फील करते हो उसके बारे में वो आपको लिखना है. पीपल ऑल्सो शिफ्ट फ्रॉम वन प्लेस टू अनोदर व्हेन दे गेट ट्रांसफर्ड इन देयर जॉब्स. हाउ डू दे फील देन? सो आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो कि लाइक रेलवे में जो जॉब करते हैं या फिर जिनकी गवर्नमेंट जॉब है कैनाल में, कैनाल डिपार्टमेंट में या रेलवे डिपार्टमेंट में, पोस्ट ऑफिस में, तो उनका ट्रांसफ़र यहाँ से यहाँ होता रहता है. इवन पुलिस ऑफिसर, आर्मी मैन, सबका ट्रांसफ़र होता है. तो ये जब ट्रांसफ़र करते हैं उनकी जॉब के लिए तो वो कैसा फील करते होंगे? लाइक वो दूसरी जगह जाते हैं, वहाँ का फूड अलग होता है, प्लेस अलग होता है, एटमॉस्फियर अलग होता है, लैंग्वेज अलग होती है, तो उस जगह पे कैसे एडजस्ट होते होंगे, उनको कैसा फील होता होगा, वो आपको थिंक करना है एंड लिखना है. नाउ नेक्स्ट वन इज डिबेट. फ्रेंड्स, यू हियर्ड अबाउट डिबेट? व्हाट इज डिबेट? डिबेट इज डिस्कस एंड चैटिंग अबाउट सम पर्टिकुलर टॉपिक्स. ओके, सो उसे बोलते हैं डिबेट. कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक पे डिस्कस हो, थिंकिंग करके उस पे डिस्कस करें तो उसे बोलते हैं डिबेट. सम पीपल से दैट द सिटी पीपल डू नॉट क्रिएट गार्बेज. सिटीज आर डर्टी बिकॉज ऑफ द स्लम्स. सो स्लम्स मीन्स वॉट? जो दूसरी जगह से यहाँ शिफ्ट हुए हैं. ओके, लाइक कोई विलेज से यहाँ पे आ गए हो तो उसे बोलते हैं स्लम्स. सो सिटी, सम पीपल, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि सिटी के जो पीपल है वो गार्बेज क्रिएट नहीं करते. गार्बेज कौन क्लियर करता है, क्रिएट करता है? सिटी जो है वो डर्टी किसकी वजह से है? स्लम्स की वजह से. हाउ डू यू फील अबाउट दिस? डिस्कस एंड डिबेट बिटवीन योर सेल्फ्स. सो डिस्कस करना है हमें एंड डिबेट करना है कि ये क्या, ये सच है? इसके बारे में आप क्या फील करते हो कि सिटी जो है वो स्लम्स की वजह से डर्टी है? फ्रेंड्स, क्या ऐसा होता है? नो. ओके, व्हाट वी हैव लर्न, लाइक जेतराज फैमिली, थाउजेंड ऑफ फैमिलीज कैम टू स्टे इन बिग सिटीज फॉर मैनी डिफरेंट रीजन. डू यू थिंक देयर लाइफ मे बी बेटर इन अ बिग सिटी फ्रॉम व्हाट इट वॉज बिफोर? इमेजिन हाउ दे फील इन अ बिग सिटी. सो चित्राबाई जैसे बहुत सारे लोग हैं जो कि विलेज से सिटी में आते हैं बहुत सारे ड्रीम्स लेकर, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट रीज़न लेकर. तो उनकी लाइफ बिग सिटी में कैसी होती है वो आपको इमेजिन करना है एंड डिस्कस करना है. थैंक यू.